चैनल लॉजिकल एडवाइस में मैं हूं सुमित और आज यहाँ पे देख रहे हैं आप हॉनर 10 लाइट की अनबॉक्सिंग और रिव्यू। सो देख सकते हैं आपके सामने दिख रहा है स्क्रीन के ऊपर ये ब्यूटीफुल स्मार्टफोन। तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर पूरी तरह बताऊंगा दोस्तों ये फ़ोन कैसा है और यहाँ पे इसके सब स्पेसिफिकेशन भी यहाँ पे बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहे। देख सकते हैं आप स्क्रीन पे आपको दिख रहा है दोस्तों यहाँ पे हमको मिल जाता है वर्चुअल यहाँ पे की और ये आ रहा है दोस्तों। देख सकते हैं आप यहाँ पे ऊपर में नॉच कैमरा मिल जाता है। सो दोस्तों देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल स्मार्टफोन है। यहाँ पे हमको बैक में मिल जाता है यहाँ पे मेन कैमरा जो है 13 मेगापिक्सल का और उसके साथ 2 मेगापिक्सल का यहाँ पे डेप्थ सेंसर और बैक में हमको यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। सो यहाँ पे कुछ यूनिक लेके आए दोस्तों ये हॉनर वाले, क्योंकि ये ना प्लास्टिक है ना ग्लास है, यहाँ पे अलग ही टाइप का इन्होंने फाइबर यूज़ किया है बैक में। और ये फर्स्ट AI कैमरा का स्मार्टफोन कहा जा रहा है दोस्तों यहाँ पे। और जब डिस्प्ले पे बात करें तो दोस्तों यहाँ पे काफ़ी कलरफुल डिस्प्ले यहाँ पे 6.29 इंच का। सो यहाँ पे ब्राइटनेस का कोई इशू होने नहीं वाला। सो दोस्तों यहाँ पे बैक में कुछ अलग ही टाइप का फील आ रहा है दोस्तों, क्लासिक सा यहाँ पे फील आ रहा है बैक में। सो काफ़ी यहाँ पे ब्यूटीफुल है। अगर हम ऊपर की बात करें तो यहाँ पे स्मार्टफोन के ऊपर के साइड में कुछ भी नहीं, साइड में यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर्स और यहाँ पे पावर बटन दिया गया है। और बॉटम की बात करें तो यहाँ पे हमको एक स्पीकर मिल जाता है, सी टाइप का पोर्ट मिल जाता है, ऑडियो जैक भी मिल जाता है। कुछ इस प्रकार है दोस्तों ये स्मार्टफोन। यहाँ पे ऊपर की तरफ एक ब्यूटीफुल नॉच हमको मिल जाता है जिसमें हमारा 24 मेगापिक्सल का कैमरा इनबिल्ट है। सो यहाँ पे वो भी आ रहा है दोस्तों वाइड एंगल कैमरा। काफ़ी यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे डिज़ाइन के अंदर काफ़ी मॉडिफिकेशन की है। और यहाँ पे ये जो वेरिएंट है दोस्तों इसका जो प्रोसेसर ये है किरिन का 720। सो यहाँ पे काफ़ी अच्छा स्पीड होने वाला है। विथ यहाँ पे हमको 3 वेरिएंट मिल जाते हैं, 4 GB रैम, 6 GB रैम और 8 GB रैम वाले। सो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इन्होंने हमको एक वैराइटीज़ दी खरीदने के लिए। या जो 4 GB रैम का जो वेरिएंट है उसकी यहाँ पे जो वैल्यू यहाँ पे जो 14,000 के आसपास बताई जा रही है। और यहाँ पे ये आ रहा है दोस्तों इमोशन UI 10 के साथ और विथ एंड्रॉयड वर्जन पाए। सो दोस्तों कुछ इस प्रकार ये स्मार्टफोन यहाँ पे हमको 3 कलर में मिल जाता है। देख सकते हैं आप, एक ब्लैक एक ब्लू है यहाँ पे और एक यहाँ पे 2 कलर के साथ आ रहा है, ब्लू और वाइट। सो दोस्तों काफ़ी ब्यूटीफुल कलर ये स्मार्टफोन। और यहाँ पे इसके जो बेजल्स है वो भी बहुत नैरो है, नैरो बेजल्स देख सकते हैं आप कितने नैरो बेजल्स यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर। सो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा होगा तो लाइक करो दोस्तों। और अगर आप स्मार्टफोन को खरीदना चाहते हो तो मैं यहाँ पे लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।